अस्सलाम वालेकुम एंड खुश आमदीद टू वेलकम माय देसी व्लॉग गुजरांवाला व्लॉग। तो उम्मीद करना मैं सब दोस्त खैरियत नाल होणगे। दोस्तों सुबह सुबह वड्डे ने पट्ठे है, मैं नहाता नहीं तो पसीने नाल ही नहा रहा वा। बाकी 34 इस टाइम गर्मी पै रही है। तो अज दोस्तों हाँ एक प्रोग्राम बनाया है कि जाना है नहर ते। खैर तुसां साडे नाल रहना। मैनू एक दो छोटे मोटे होर काम ने, शायद मैं लेट हो जा, दोस्त पहला चले जान या मिल के जावांगे तो तुसां रहना साडे नाल। तो आ बाकी मेरे पट्ठे ने हुण मैं रेहड़ी जोक लियावांगा। इधर एक गंजा आ रहा, उन्हें अह दसना ओ मान है वे वेखी वेखी पागल आ रहा, वेखी वेखी अस्सलाम वालेकुम लेडीज़ एंड जेंटलमैन। है वे 16 का पीटर जो कि हो चुका है खराब। इनकी क्रैंक मैं नवे दुध जा करान जा रहा वहाँ। अगे वे 150 से हूँ 175 से करा के लियानी है। तो खैर बाकी रिंग तो गैसकट पवा के तीले लगने का औखे हैं, तीले गए ने लग। तो खैर अल्लाह करम करेगा। बाकी तुसां रहना साडे नाल। लो जी, इस तो अगे जाना पेगा पैदल, नहीं तो यार दरिया किते भी मोटरसाइकिल डुब सकती है। तो खैर पैदल ही चलने हैं। ये भाजी 16 का जी। हाँ जी भाई जी, हो गई। कितना बिल है सर? 400। हेलो भाई। क्रैंक टर्न कराने तो बाद 225 ਦੇ ਲਿਆ, ਇਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦਿੱਤੇ ਨੇ? 225 ਹੀ ਹੈ। ਆ ਵੇਖੋ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਇਹੀ ਪੁੱਛਣ ਡਿਆ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਆਉਣਾ ਪਿਆ 225 ਨਹੀਂ ਲਿਖਿਆ ਹੋਗਾ। 225 ਦੇ ਲਿਆਂਦੇ। लो जी लेडीज़ एंड जेंटलमैन, जोड़ा लग्या इंजन। ਇਹਨੇ ਉਹਦਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲੀ ਆ ਗਈ।
ਦੋਸਤੋ ਪੀਟਰ ਸਾਡਾ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਦੇ ਵਲੋਗ ਵਿੱਚ ਬਸ ਇੰਨਾ ਹੀ। ਉਮੀਦ ਕਰਨੇ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵਲੋਗ ਆਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਪਸੰਦ। ਅਗਰ ਆਇਆ ਪਸੰਦ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਕਰ ਲਓ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ। ਮੈਂ ਮਿਲਾਂਗਾ ਨੈਕਸਟ ਵੀਡੀਓ। ਬਾਏ ਬਾਏ।